शुक्रिया सत प्रधान मेरे मित्र ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਐਸੀ ਹਾਂਜੀ ਕਿ ਚਲੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਦਾ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦਾ ਫਸਟ ਸੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੀ ਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਵੱਲ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਸਭ ਕੰਟੀਨੈਂਟ ਦੇ ਹਿਸਟਰੀ ਵਿੱਚ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਖੁਦ ਵਸਾਇਆ ਔਰ ਸਿਰਫ ਨਾ ਸਿਰਫ ਵਸਾਇਆ ਬਲਕਿ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕਮਾ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰੋਟੀ ਖਵਾਈ ਔਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਨੂੰ ਤਾਰੀਖ 'ਚ ਘੱਟ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਵੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਵੇਖੀਏ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਡੋਨੇਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਖਾਣੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲੰਗਰ ਚਲਾ ਦਿੰਦੇ ਆ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਐਸੀ ਮਿਸਾਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲੋਕ ਆਪਣੇ ਹੱਥੀਂ ਕਮਾ ਕੇ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਵੰਡਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵੇ ਐਸੀ ਮਿਸਾਲ ਘੱਟ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਰਚਿਆ ਬਲਕਿ ਇੱਕ ऐसा दुनिया को रस्ता दिता कम्यूनिटी सेंटर किमें बनाए जाए इस तो पहला कि मैं अपने पुराने स्पीकर बुलावा तो मैं थोड़ा जा इसकी जानकारी बारे दस दें कि पंजाब की जिहड़ी अदबी लिखता ने ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚਾਰ ਉਦਾਸੀਆਂ 'ਚ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਬਾਣੀ ਰਚੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉੱਥੋਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਔਰ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਅਕਾਲੀ ਬਾਣੀ ਯਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਗ੍ਰੰਥ ਤਰਤੀਬ ਦਿੱਤਾ तो सब तो पहला मैं उन्हें प्रोणियन जिया आता हाँ जो अज के इस महान जो टॉप है उस शामिल सब तो पहला मैं बेनती करता हाँ साढ़े सब कॉन्टीनेंट से बहुत बड़ा नाम सब कॉन्टीनेंट के उत्ते उन्हों की तारीख जी है और बहुत गहरी है और उन्होंने ना सिर्फ सब कॉन्टीनेंट की तारीख बल्कि एक ऐसा इतिहास रचिया कि जिन्होंने शायद दुनिया भूल ना सके मेरी मुराद प्रोफेसर डॉक्टर इकबाल चावला जी ने कि उन्होंने ना सिर्फ आने वाली पीढ़ी को सही तारीख बारे जानकारी दी बल्कि हुण भी दे रहे हैं और इन्हां दी जिहड़ी तारीख है उसनों मैं खुद इन्हां दा स्टूडेंट हाँ मैं शायद उन्हां दा ये एहसान कभी ना भुल सकां कि उन्होंने जिहड़ी साडी पाकिस्तानी नवी पीढ़ी है उन्हां नूं ना सिर्फ सही तारीख की जानकारी दित्ती बल्कि इस मुश्किल वेले जिस वेले शायद बहुत सारे फेक तारीखदाना ने अपनी अपनी जिहड़ी गल सी ਉਹ ਤੋਲੀ ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਹ ਪੰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਅਲੋਪ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਵਾਇਵ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਡਾਕਟਰ ਇਕਬਾਲ ਚਾਵਲਾ ਜੀ ਡੀਨ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਸ ਸਟੇਜ 'ਤੇ ਆ ਜਾਣ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਚੇਚੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਗਹਿਰੀ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਇਤਿਹਾਸ ਰਚਿਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਦੀ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਹੀਰੋਜ਼ ਸਨ ਆਫ ਸੋਇਲ ਜਿਹੜੇ ਸਨ ਉਹ ਅਲੋਪ ਹੋ ਰਹੇ ਸਨ
और खास तौर पर महाराजा रणजीत सिंह की एक मूर्ति बना के जिहड़े उन्होंने दरबार के ला दी, वो एक अजिहा काम से जिन्हों शायद साडे मुआशरे ने वक्ती तौर पर कबूल नहीं किया है, लेकिन आस्ता आस्ता उन्होंने सन ऑफ सॉयल बारे पता लगना शुरू हो जाएगा और मेरा ख्याल है ये बहुत बड़ी उन्होंने रिवाइवल है। मेरी बरात सरदार बॉबी सिंह जी। उस तो बाद मैं बेनती करांगा बहुत ही माणियो जिन्होंने सिख हैरिटेज, मैं मेरी वीर जी ने भी टॉप चल रही थी, सिख की सिख हैरिटेज नहीं बल्कि यह पंजाब की हैरिटेज है, क्यों जे गुरुद्वारा होवे गुरु साहब ने बहुत सारी साड़ी हिस्टरी दे विच इस तरह नहीं आ सकिया कि गुरु साहब ने खुद अपने हाथी मसीतां भी बनाईया ने। वो गुरुद्वारे जिहड़े ने गुरुद्वारा गुरु की मसीत के नाम तो मशहूर ने और इस तरह के इतिहास जिहड़ा अलोप हो रहा सी। 6 डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान के उन्होंने चुने और उन्होंने तारीख लिखी और उन्होंने वो तारीख लिखी जिहड़े साडे इत्थों दे विद्वान लिख रहे सन। मेरी मुराद दलवीर पुन्नू जी कि वह भी स्टेज पर आ जाए। पाकिस्तान उन्होंने मुहब्बत अपने मजहब ने अपने गुरु
ਗੁਰਬਾਣੀਆਂ ਦਾ ਉੱਥੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਫੁੱਟਸਟੈਪਸ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਸਾਊਥ ਏਸ਼ੀਆ ਦੀ ਸਿਆਸੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਮਾਸ਼ਰਤੀ ਬਸ ਜੋ ਸਾਰਾ ਲੈਂਡਸਕੇਪ ਹੈ ਉਹ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਪੈਸਿਫਿਕ ਮੈਂ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਮੈਂ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ 22 ਕਰੋੜ ਅਫਗਾਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਬੈਠੇ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਓਵਰਸੀਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਾਰੇ ਹੀ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸਲਾਮ ਇੱਕ ਅਮਲ ਦਾ ਜਵਾਰਾ ਹੈ ਔਰ ਅਗਰ ਇਸਲਾਮ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਸਲਾਮਤੀ ਹੈ ਔਰ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਰਿਆਸਤ ਮਦੀਨਾ ਦੀ ਅਗਰ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੈ ਤਾਂ ਪੈਕਟ ਆਫ ਮਦੀਨਾ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਕਲੀਅਤਾਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰੀ ਦੇ ਹਕੂਕ ਮਿਲੇ ਹੈ। ਇੱਕ ਹੀ ਵਜ੍ਹਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਜਨਾਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਮੁਲਕ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਮਜ਼ਹਬੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੂਸਰੀ ਤਰਫ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਕਦਮ ਹੈ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਉਸ ਇਮੇਜ ਨੂੰ ਸੌਫਟ ਇਮੇਜ ਬਣਾਇਆ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ। ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਗੋਪੀ ਜੀ। ਪਿਛਲੇ 20 ਵਰ੍ਹਿਆਂ ਤੋਂ ਇਕਬਾਲ ਕੈਸਰ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯਕਦਮ ਸਾਡੀ ਯੂਥ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਹੈਰੀਟੇਜ ਦੀ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੋੜ ਪਈ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 50 ਸਾਲ ਕੌਮ ਨੂੰ ਇਸ ਦਾ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਿਰਫ ਅਰਦਾਸਾਂ ਤੱਕ ਕਰ ਸੀ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਾ ਕੇਵਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ
सरकार वालों आवाम का भी जिन्होंने बहुत ही प्यार सत्कार और क्योंकि फंड तक लोगों के होंगे वो भी फंड पढ़ाई के खर्च होने से स्कूलों डिस्पेंसरी के खर्च होने से जो बहुत वे लैवल से फंड करतारपुर साहब खर्च हुए हैं। पर जी गल मैं पिछले कुछ दिनों दो हफ्तों को नोट कर रहा करतारपुर साहब के हवाले जी मैं करना चाहता कि यह सारा कुछ जरा कल सिख जी साइकोलॉजी हैगी है उस इंडिया वसते स्टूडेंट भी है जेडे इंडियन बहुत लॉयल बच्चे है जो यंगस्टर है जेडे इंडियन पैट्रियोटिक है जो उन्होंने कितना मैसेज पहुँचता है जो पिछले दो वीक तो आप गलबात कर रहे हैं अपन थोड़ा संदेश देना पड़ेगा कि पाकिस्तान ने शुरुआत की इमरान खान साहब ने काम किया है पर इंडियन गवर्नमेंट ने उसको देकर उसको पुल बनाया जो तक इंडिया के नॉर्मल लोग यह फीलिंग नहीं लेंगे कि साड़ी सरकार ने उसका सपोर्ट किया है जो नंबर ऑफ सिख टूरिस्ट फ्रॉम इंडिया बहुत पे आई जाना सारे लोग ने अभी आ रहे हैं विदेशों बारे मैं अपना जो काम किया मैं जीरो लाइन से बैठ के किया मतलब इंडिया और पाकिस्तान के न्यूट्रल रह के कोशिश की है 12 साल में पाकिस्तान आ रहा ताकि मेरा भी सिख हिस्टोरियन वो मैं काम नहीं लिखी मैं कोशिश की है कि मैं इस्लाम मुस्लिम हो तो सो इस करके मेरा हम जो अपना स्टाइल है वो इन्ना न्यूट्रल हो गया कि मैं इंडिया और पाकिस्तान के विचार जो रह के कोशिश करना मैं पिछले 2-3 वीक तो यह नोट कर रहा कि जिन्हें बच्चे स्टूडेंट्स इंडिया तो जो मैं आ सकता सी टीनेजर्स कॉलेज से पढ़ पढ़ के बसा पढ़ के होंगे हाले भी थोड़े जो बजुर्ग ने वो आ रहे थे मतलब बहुत जत्थे आ रहे जेडे धार्मिक की आ रहे हैं जबकि अमृतसर गोल्डन टैंपल के ही इन्ने हजारा लखा लोग पूरे इंडिया चो डेली विजिट करते हैं शहर में लखनऊ खाने है मेरी तमन्ना हैगी है कि यह इन्ना वाला प्रोजेक्ट पाकिस्तान सरकार ने बनाया वो सारे लोग कुछ ट्राइबल बनया हुआ है पहला दिल्ली जाते हैं राजस्थान जाते हैं दरबार साहब जाते हैं जम्मू जाते हैं हिंदू भी बहुत है बहुत वाला मुल्क है वो ना ही यह डेरा बाबा नानक धूमे करतारपुर साहब पहुँच मेरा ख्याल है कि जे आप मीडिया में थोड़ा इस तरह जहा करिए कि पाकिस्तान का पैसा जरूर लगा पर यह दोनों मुल्कों के फ्यूचर के लिए पीस के लिए वधिया चीज़ हैगी दोनों मुल्कों की हेल्प के प्रोजेक्ट तैयार किया गया तो उत्थे लोग थोड़े जहाँ बैटर फील करके आएंगे जो उन्होंने लोगों को यही लगी जो कि नहीं साड़ी सरकार का विरोध से जो इदा से जो आप कश्मीर के अगेंस्ट नहीं जाऊँगे आई थिंक पीपल विल विजिट हेजिडेंट कोई भी देश का नागरिक अपने देश के अगेंस्ट औखा या होकर नहीं जाना चाहता दे वॉन्ट टू फील गुड कि मैं अपनी सरकार की खराब नज़र से आवा मतलब दे डोंट वॉन्ट टू बी हम बहुत सारे विदेशों से लोग यहोजे है मैं 12 साल में कोशिश करना कि मैं 3 महीने बाद पाकिस्तान जाना पहले मेरे नाल 20 लोग तैयार होते हैं 2 महीने बाद 10 रहेंगे 5 रहेंगे एंड तक की गल निकलती है जी पाकिस्तान का वीजा लग गया मुझे उत्थे लगना हाले तक भी आप सारे लोग इन्ने उस गल च फसे हुए हैं कि पाकिस्तान के वीजे नाल पता नहीं की होना जबकि गल बिल्कुल ट्रू नहीं है कि मैं इन्नी बार आके लाइव वीडियो कर सकें सो ऑल दैट आई वॉन्ट टू सी रिगार्डिंग करतारपुर इज अपन उत्थे डेली नंबर की लड़ है जी पाकिस्तान की सरकार है वो डेली शाम को नंबर देख रही है इंडिया की सरकार डेली शाम नंबर रही देख रही बंदे आए कि नहीं आप जो बंदा रोज का 5-6 हज़ार नहीं जाते तो इन्ना वाला प्रोजेक्ट सब तो दुनिया का वाला गुरुद्वारा साहब पाकिस्तान ने बनाया है सब तो पहला तो मैं रेली ताड़ी तो जिन्हें 10 साल उत्थे जंगल मंगल कर दिता है 10 महीनों जो जिस चीज़ उत्तर बनाई गई है और वो मेन हिस्टोरिक चीज़ को करके बनाई गई उन्होंने रिकवर करना है सरकार इकनोमिक फीजिबिलिटी देखती है कि उसे कितना बिजनेस आएगा की होगा इकनोमिक फीजिबिलिटी घट जानी है जो अपना पहला एक्साइटमेंट वाला जत्था 2-3 महीने चुका बजुर्ग उस तो बाद जो रेगुलर लोगों ने आना बच्चे ने इंडिया च आना आई थिंक वी नीड टू अट्रैक्ट दैम बिग वे उत्थे जाके आउटरीच करनी पड़ी है इंडिया च कनेडा च अमरीका च कि इट्स नॉट कि सारे लोग रेडी है बट ये अगेंस्ट नहीं जा रहे इंडिया के तुम मतलब यह सारा कुछ कंबाइंड पीसफुल प्रोसेस ही है दैट्स ऑल आई वांटेड आई होप आई वाज एबल टू क्लियर फाइव व्हाट आई वांटेड टू से अनिल मैं भी कहना चाहता हूं जी इट्स अ गुड पॉइंट दलवी हैज टच्ड मैं कहीं कहना चाहता हूं देखो सिंस द ओपनिंग सेरेमनी दे वर एक्सपेक्टिंग 5000 पर डे और 5000 मतलब आया है उधर 100 इमिग्रेशन काउंटर्स 100 काउंटर्स इमिग्रेशन ठीक है ना ठीक है दैट बिल्कुल बिल्कुल रियली एक्साइट कुछ फॉर्मेलिटीज आ आलोचित करतारपुर साहब और पिन वाले लोग दे हैव टू रजिस्ट्रेशन करना पड़ता 5 डेज तो बाद पता लगेगा जा सकते हैं ये मैं ठीक है ना पिन वाले को लोग इंटरनेट नहीं होता वो फोटो खोज दे जा रहा थोड़े फॉर्मेलिटी तो है रिस्ट्रिक्शन ओके अनफॉर्चुनेटली 5000 लोग आ ही रहे रोज अ फ्यू हंड्रेड पर डे हैव बीन अराइविंग ਦੇ ਇਹਨੂੰ ਹਣਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣਾ ਪਊਗਾ ਕਿ ਐਲਸੀ ਇਹਨੂੰ ਰਿਵਰਸ ਕਿਦਾਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਕਿ ਜਨਤਾ ਆਵੇ ਤੇ ਇੰਨਾ ਪੈਸਾ ਖਰਚਿਆ ਗਲਤ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪਾਣੀ ਪਾ ਲਿਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਆਵੇ
देखो असं 30 साल पाकिस्तान आ रहे हैं, आई थिंक इट इज 1989 जिदे दर्जी भाजी कहते कि भाजी का लागे पाकिस्तान में उत्तरी जा सकते उत्तरी जा सकते दैट्स नॉनसेंस। ठीक है ना, ये जी इमेज बनी है पाकिस्तान की कि उत्ते बॉम्ब ब्लास्ट है जो उत्तर ही जाए दैट्स नॉनसेंस। यार जिन्हें बॉम्ब ब्लास्ट करते सारे यूरोप छोड़ रहे कि बता यूरोप नहीं जा रहे। टूरिज्म पाकिस्तान एक एक बहुत बड़ा खजाना है, सानू पता ही लगता कि इन्ना बड़ा खजाना मैं जैसे सिख टूरिज्म नहीं मैं नॉट टॉकिंग अबाउट सिख टूरिज्म इन जनरल टूरिज्म पाकिस्तान दे इन्ना पोटेंशियल आ टूरिज्म दे खराब है गेट द फोर द्वारा चल गो टू द पास्ट एक पता देयर इज अ ह्यूज पोटेंशियल इन पाकिस्तान एंड आई वुड लाइक टू सी इंटरनेशनल टूरिज्म नॉर्दर्न एरियाज यू नो पेशावर दोस्तों से की एरिया है ਅਸੀਂ ਕੋਣਾ ਕੋਣਾ ਦੇਖਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇੰਨਾ ਬਿਊਟੀ ਆ ਜੋ ਬਾਹਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਦੈਟ ਹੈਸ ਟੂ ਬੀ ਯੈਸ ਵੀ ਟੂ ਫੋਕਸ ਆਨ ਦੈਟ ਯੈਸ ਸਰ ਚੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ ਇੰਤਹਾ ਪਸੰਦ 80 ਦੀ ਦਹਾਈ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਕੋਰੀਡੋਰ ਇਸ ਦਾ ਸਬੂਤ ਹੈ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਐਸਾ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਇਮੇਜ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿਖਾਈਏ। बड़ा अच्छा सवाल है, अजीब गल है कि 1979 तो पहले अगर जो कोल्ड वार जा रही थी और सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान को बचा लिया और 1979 से इरानी इंकलाब भी नहीं आया तो मैं तालिबान कॉलेज का भी है और कुछ अपनी अखा च भी देखा सामने स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी से तो मैं कोई फिरका वाला फसादात नहीं देखा ਹਿੰਦੂ ਮੁਸਲਿਮ ਫਸਾਦਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਫਸਾਦਾਂ ਦੀ ਦੇਖ ਸੰਤਾਲੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਦੇ ਅਜਾ ਜੈਸੀ ਅਮਰੀਕਾ ਫਾਦਰ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਚ ਫਸਾਇਆ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਹਾਦ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਔਰ ਜਹਾਦ ਦਾ ਤਸੱਵਰ ਵੀ ਇੰਜੈਕਟ ਕੀਤਾ ਉੱਥੋਂ ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਮਦਰਸੇ ਖੁੱਲੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਇਦਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਉਹ ਖੈਰ ਉਹ ਅਸੀਂ ਉਹ ਫੇਸ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਫੇਸ ਰੂਸ ਦਾ ਬੜਾ ਖਤਰਨਾਕ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਤੋਂ ਕਮਿਊਨਿਸਟ ਸੋਚ ਨਿਕਲ ਇੰਟੀਗ੍ਰੇਟ ਹੋ ਗਿਆ ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ 'ਚ ਤਾਲਿਬਾਨ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਆ ਉਸ ਤਾਲਿਬਾਨ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਲਕਾਇਦਾ ਦਾ ਅਬ 9/11 ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਅੱਛਾ ਉਹ 9/11 ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਆਪਣੀ ਅੰਡਰਸਟੈਂਡਿੰਗ ਹੈ ਮੈਂ ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੇ ਤਾਰੀਖ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕੋਈ ਕੰਕਰੀਟ ਐਵੀਡੈਂਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਲਕਾਇਦਾ ਨੇ ਕਰਵਾਇਆ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਜਹਾਜ਼ ਦਾ ਉਹ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਲੇਕਿਨ ਉਹਦਾ ਬੁਰਾ ਅਸਰ ਕੀ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਦਫ਼ਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਜ਼ਹਬੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਤਾਲਿਬਾਨ ਦੇ ਰਿਸਪੋਂਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤਾਲਿਬਾਨ ਦੇ ਜਦ ਹਮਲੇ ਤੇ ਆਏ ਅੱਛਾ ਉਸ ਜਦ ਦੇ ਅਮਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦ ਉਹਨਾਂ ਜੈਨ ਮੰਦਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਗਿਰਾ ਦਿੱਤਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਜੈਨ ਜੈਨੀ ਇਲਾਕਾ ਮਜ਼ਹਬ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਅੱਛਾ ਲੇਕਿਨ ਖੁਸਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਅਸੀਂ ਗਿਆਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ दूसरा ਔਰ ਇੰਟਰਨੈਟ ਨੇ ਉਦੋਂ ਦਿੱਤਾ ਬਾਬੀ ਜੀ ਜਦੋਂ ਕੋਲਡ ਵਾਰ ਦਾ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਔਰ ਉਸ ਵਕਤ ਤੁਰੰਤ ਬਜ਼ਾਹਰ ਕੋਈ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਿਖਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਸੋ ਦੇ ਕ੍ਰੀਏਟ ਇਮੇਜਿਨ ਐਨੀਮੀ ਅੱਛਾ ਇਮੇਜਿਨ ਐਨੀਮੀ ਕਿਹੜਾ ਮਿਲਿਆ ਇਸਲਾਮ ਮਿਲਿਆ ਅੱਛਾ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਮਿਸਟੇਕ ਹੈ ਪਹਿਲੇ ਇਮੇਜਿਨ ਐਨੀਮੀ ਸੀ ਸੋਵੀਅਤ ਯੂਨੀਅਨ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਜਰਮਨੀ ਔਰ ਇਟਲੀ ਸੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰਾ ਇਸਲਾਮ ਆਪਣੇ ਖਿਲਾਫ਼ ਕਰ ਲਿਆ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਮੁਸਲਿਮ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਰੈਡੀਕਲਾਈਜ਼ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਲਰੇਡੀ ਜੰਗ ਜਿਹੜੀ ਅਸੀਂ ਜੰਗ ਲੜ ਰਹੇ ਸੀ ਵਾਰ ਔਰ ਟੈਰਰ ਪਲੱਸ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਤਾਲਿਬਾਨ ਅਲਕਾਇਦਾ ਔਰ ਦਾਇਸ਼ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਜੂਦ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਜੂਦ ਸੀ ਫੋਰਨ ਪਾਵਰਸ ਦੀ ਇੱਥੇ ਸਪੋਂਸਰ ਕਰਨਾ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਕਰਾਚੀ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਫਾਟਾ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮੁਤਾਸਿਰ ਸੀ ਮਗਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ 2018 ਤੱਕ ਤਕਰੀਬਨ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਅਨਾਸਰ ਨੂੰ ਕਾਬੂ ਕਰ ਲਿਆ ਦਬਾਅ ਮਗਰ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਹੁਣੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਾਜੂ ਬਾਰ ਦੇ ਸਮਝਦਾ
एक उम्मीद की किरण जागी है, क्योंकि जैसा इन्होंने किया, पन्नू जी ने किया कि ये सिर्फ पाकिस्तान तक महबूद नहीं होना, साउथ एशिया तक नहीं होना, पूरी दुनिया में, यार मौबी साहब ने किया, पूरी दुनिया तक का मैसेज दिया है कि पाकिस्तान एक सेफेस्ट कंट्री है। इतने ना सिर्फ है कि सिखा गुरुद्वार एहतराम की नज़र का देखा जा रहा है, हिंदुस्तान जिधर कि इंतहाई इस वक्त एक्सट्रीमिज्म जा रहा है, फासिज्म की तरफ जा रहा है, उतों यात्री आ रहे हैं और 5,000 उन्होंने इजाजत दे दी बगैर वीजे के, बगैर पासपोर्ट के, बगैर फी दे उन्होंने इजाजत दे दी है। उन्होंने कहा तुम आओ अपने मजहबी जरा है और तुम नजमो देखो ना 47 तो 72 साल रुपए लोग है, जिस तरह कहें कई कहना तो नारोवाल तो गुजर के इन्हें ही जाते एकदम सब तो बड़ा गुरुद्वारा बन गया। और मैं समझता कि एक विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी देती है, ये सू की चाहिए असी और मजहबी अकीयतों की ज्यादा से ज्यादा आजादी है उन्हें प्रोजेक्ट करने की जरूरत है। उसके अलावा मैं समझता कि मैं देखिए यूनिवर्सिटियों के लीड्स वाले आ रहे हैं, ऑक्सफर्ड वाले आ रहे हैं, कैम्ब्रिज वाले आ रहे हैं, चाइना के लोग आ रहे हैं, साढ़े को पढ़ने वास्ते आ रहे हैं। एक पाकिस्तान 2018 और 19 के बीच बिल्कुल डिफरेंट मंजर पेश कर रहा है और बदकिस्मती के नाल जिहड़ा कि जी ने कहा इंडिया बदकिस्मती के नाल वो रिवर्स करता जा रहा है, वो रिवर्स करने के लिए साडा कोई कसूर नहीं है। पन्नू साहब कह जी इंडिया में कोई बदनाम कर रहा, साडा कोई पोलिटिकल एम नहीं है, साडा मकसद सिखां नूं जो उन्हां दा हक बनता सी, जो उन्हां नूं मिलना चाहिए सी 1947 बदकिस्मती है ना, देखो कि ननकाना साहब भी इधर आ गया और करतारपुर भी इधर आ गया, कायद आजम मोहम्मद अली जनाह ने तो कहा सी मैं तुम्हें ब्लैंक चेक देना जी, तुम साडा शामिल हो ठीक है, हिंदुस्तान की तकसीम होवे, पंजाब की तकसीम ना हो। और जिहड़ा कैबिना मिशन प्लान उन्होंने जो तस्दीक किया उसकी बहुत वजह यह सी कि कायद आजम ने मैं पंजाब को तकसीम नहीं चाहता, अच्छा अगर पंजाब तकसीम ना होगा यहाँ सिंह जी बिल्कुल जी ना है सिख मुसलमान फसा हुआ उनके संदर्भ में बिल्कुल ना सिख है तो उधर दूसरी तरफ जाते हैं ना मसला कश्मीर पैदा होता है और ना ही साड़ियाँ जगह होंगी ना साड़ियाँ दूरियाँ। मैं समझता इस बुनियाद तो बाद पाकिस्तान का इमेज ज्यादा संकरण की जरूरत नहीं है, साढ़े सारे जो यात्री आएंगे खुद बोलेंगे खुद अम्बेसडर बनेंगे कि पाकिस्तान कितना परमन यात्री आ रहा है ना, मैं नहीं लोगों मेरा दो दिन चलते सबका पॉजिटिव पॉजिटिव रिएक्शन, वो जाएंगे 30 लोग जाएंगे 100 आएंगे, लोगों को बताएगा बताएंगे अभी अब जाके हम पाकिस्तान ये हालात है ये असलियत है, पहले पहले लोग डरते थे आप पाकिस्तान सच्ची बात है तो जाना नहीं चाहते थे पाकिस्तान, और जरा एटमोसफेयर जो माहौल आ हौली हौली बदल गया क्योंकि इतों लोग इन्ने आ चुके हैं 6 हफ्ते से पहला आई जाते जाइए मैं जिन्हें पूछा मैं कल ही ना से 40 बंदे इंग्लैंड तो आए थे कहते सी मुड़ के आओ वो दसेंगे लोगों जो लोग डर के मार नहीं आते वो भी आओगे, तो दिस इज गोइंग टू मल्टीप्लाई एंड वेन इट मल्टीप्लाइज साढ़े को समान ही होना है क्योंकि क्योंकि जो जो टाइम होंगे हौली हौली चेंज हो जाएगा इन पॉजिटिव वे एंड दिस इज द होल इन द करतारपुर साहब करके हो गया बिल्कुल, ये इससे नहीं आते आए चले गए इन्हें जिन्हें बड़ा तस्वीर बन रही है ना दुनिया के बीच वो बन रही है, कौन कितों के लोग ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड और अमेरिका कैनेडा सिर्फ करतारपुर साहब करके नहीं आ रहे वो वैसे पाकिस्तान बिल्कुल जी। और मैं अपने नाज़रीन को भी दसदा जावां कि सैनी साहब जिहड़े सन कनेडा तो आए सी सारे तो लार्जेस्ट जिहड़ा है मीडिया ग्रुप है उन्हां दा, और अज सवेरे उन्हां दा फोन आया कि सर मैनू किसी तरीके भी तुसीं जिहड़ा है वीज़ा लेना और मेरा वीज़ा जिहड़ा है वो मल्टीपल होना चाहिए था कि मैं फ्री होकर पाकिस्तान जदों मर्जी आवां जदों मर्जी जावां, यानी हूँ सिख चाहते थे कि मल्टीपल वीज़ा मिले और जो मर्जी आ जाए। मेरा थोड़े दिमाग को यह सवाल है कि ऐसा सिख कौम की करे कि करतारपुर कोरीडोर जोड़ा है इनू बंद होने को किमें बचाया जाए,
क्योंकि पिछले अगर तुम देख रहे हो कि पहले दिन से चलो 4-5 हज़ार लोग आया, दूसरे दिन 236 लोग आए, नेक्स्ट डे 100-150, 100-150, इस तो बाद नहीं आ रहे, बहुत मुश्किल च ने। पंजाब दे विच एक तो उन्होंने जो प्रोग्राम है बाजूबाद जोड़ा है बंद हो जाता है, और दूसरा पासपोर्ट की शर्त है पासपोर्ट जल्दी जल्दी नहीं बन रहे हैं, बहुत मुश्किल पासपोर्ट बन रहे हैं। ऐसा की किया जाए सिख कौम ऐसा की करे कि करतारपुर कोरीडोर जो 100-200 का जो सिर्फ बंदा आ गया उसको हज़ार में तब्दील कर। जरा यात्री आता इंडिया तो बाहर यूरोप तो कनेडा तो हूँ तो आई तो रिस्ट्रिक्शन ही नहीं है जी, बिल्कुल पाबंदियाँ लगी है इंडिया तो आ रहे हैं ठीक है ना। जो बच्चा गए उन्होंने अप्लाई करना पड़ता ऑनलाइन वो 5 दिन के बाद पता लगता है, ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि अपना आइडेंटिफिकेशन लेके वो आ सकते हैं, ये नहीं कि वो 6 महीने तो पहले वापस चले जाए, ये भी होना चाहिए रात में रुक सकते क्योंकि कई लोग जो नहीं पहुँचाते थे फर्स्ट क्लास सेकंड क्लास जुड़े थे बिहार के पेज बॉम्बे वाल राजस्थान वाल उन्होंने इतना सफ़र करना पै रहा उत्थे तक आम देना पाँगा उत्थे रहना पा उन्होंने फिर उन्होंने उसी मुड़ के फिर आना पाँगा चल के असं भी रात में रुकीए, ये नहीं कि जल्दी जल्दी असं मुड़ ही जाइए, ये थोड़ी पाबंदी है ना हटाई जाइए। पाकिस्तान सरकार वालों पासपोर्ट की छूट दे दी थी 1 साल वास्ते, फिर हिंदुस्तानी सरकार ने यह मना कर दिया कि नहीं पासपोर्ट की छूट नहीं होनी चाहिए। ऐसा की किया जाए कि इस कोरीडोर इस पीस कोरीडोर कम्यूनिटी सेंटर है साढ़े सिख इतिहास में बहुत अहमियत रखता है, इसको किवें रन किया जाए। ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਸੇਮ ਪੁਆਇੰਟ ਹੀ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 12 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਆਪ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਿਖਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਕੈਡਮਿਕ ਪੀਪਲ ਇਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਂਡ ਇੰਡੀਆ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਨੰਬਰ 1 ਕੰਪਲੇਂਟ ਬਹੁਤ ਸੀਨੀਅਰ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਹੈਗੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਐਕਸਪੈਕਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣਗੇ, ਮੈਂ ਕੁਛ ਇੱਧਰ ਟੀਚਰਸ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਮਿਸ਼ਨ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਟੈਕਸਟ ਬੁੱਕ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਦੋਨੋਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਇਨਫੋਰਮਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠਣ 'ਤੇ ਟ੍ਰਾਈਕੋਨੋਟਿਕਲ ਅਰੇਂਜ ਵਨ ਮੀਟਿੰਗ ਹਾਲੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਕੁਛ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਉਹਦਾ ਮੇਨ ਕਾਰਨ ਹਾਲੇ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਜਿਹੜੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਜਾਂ ਯੂਥ ਹੈਗੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਫੋਨ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਵੀ ਹੋਣੀ ਜਿੰਨੇ ਡੇਲੀ ਫੋਨ ਦੇ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਟਿਕਟੋਕ ਹੀ ਖੇਡਦੇ ਪਰ ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਇਜ਼ ਔਨ ਦਾ ਫੋਨ ਦੀ। ਸੋ ਦੋ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਟੂਰਿਸਟ ਹੈਗੇ, ਇੱਕ ਹੈਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹਨਾਂ ਕੋਲ ਫੋਨ ਦੀ ਐਕਸੈਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਕੋਈ ਬਚਦਾ ਰੀਜ਼ਨ ਬਿਲਕੁਲ 100% ਰਾਈਟ ਹੈਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਕੰਬਰਸਮ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਹੈਗਾ ਰਜਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਫੋਰਮ ਆਪਣੇ ਲੋਕੀ ਆਉਂਦੇ ਤੱਕ ਦੇ ਆਰ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈਗੀ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਯੂਥ ਹੈਗਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀ ਜਨਤਾ ਹੈਗੀ ਆ ਦੇ ਆਰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਦੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਤੋਂ ਫੋਨ 'ਤੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਇਟਸ ਨੋਟ ਹਾਰਡ ਫੋਰ ਦੈਮ ਟੂ ਡੂ ਦਿਸ ਫੋਰ ਮੈਰਿਜ। ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਊਟਰੀਚ ਜਿਹੜੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਮਬੈਸੀ ਨਿਊ ਦਿੱਲੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕੈਂਪ ਇਨ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਲਾਏ ਜਾਣ ਵਿਦ ਦਾ ਕੋਲੈਬੋਰੇਸ਼ਨ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਉੱਥੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਕੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਕਰ ਲਈ, ਲੋਕ ਆ ਕੇ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਰਾਤ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੇ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਰਹਿਣਗੇ ਉਸ ਸ਼ਹਿਰ ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋਏਗੀ, ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਟੀਚਰਸ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵੀ ਨੰਬਰ ਵੱਧ ਰਹੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਨੋਂ ਕੰਟਰੀ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹਿ ਲਈਏ ਦੇ ਆਰ ਨੋਟ ਅਨਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਟਰਮਸ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਪਰ ਦੇ ਆਰ ਨੋਟ ਅਨਫ੍ਰੈਂਡਲੀ ਟਰਮਸ, ਕਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਰੈਵਨਿਊ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਹੈਗੇ ਆ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਦੂਜੇ ਕੰਟਰੀ ਦਾ ਰੈਵਨਿਊ ਇਨਕਰੀਜ਼ ਹੋ, ਪਰ ਜੇ ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਸਿਸਟਮ ਕਰ ਦਈਏ ਵੀ ਇੱਕ ਰਾਤ ਪਹਿਲਾਂ ਆ ਕੇ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਡਰ ਟਾਊਨ ਹੈ ਉੱਥੇ ਆ ਕੇ ਇੱਕ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬੋਰਡਰ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਇੰਪਰੂਵ ਹੋ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨੰਬਰ ਵੱਧ ਰਹੇ ਆ, ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਆ ਕੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਰੈਵਨਿਊ ਵੱਧ ਰਿਹਾ, ਇਟ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਬੀ ਮਿਊਚੁਅਲੀ ਡਨ। ਤਦੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਰਿਲੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਬਣਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਡੇਲੀ ਬੱਸ ਲਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਜੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਿੰਨੇ ਲੋਕ ਆਏ ਚਲੋ ਜੀ ਇੱਥੇ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਉਸ ਸਰਕਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਨਾਲ ਰੈਵਨਿਊ ਸ਼ੇਅਰਿੰਗ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ ਇਕਨੋਮਿਕ ਫੀਜ਼ੀਬਿਲਿਟੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਐਟ ਦਾ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਡੇ ਦੋਨੋਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਇਹੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਵੀ ਉਹਨੂੰ ਰੈਵਨਿਊ ਕਿੰਨਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਬਣਨਾ ਆ। ਸੋ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਮਬੈਸੀ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇੰਡੀਆ ਵਿੱਚ ਇਤਨੇ ਕੈਂਪ ਵਗੈਰਾ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗਣ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 6 ਮਹੀਨੇ ਸਾਲ 'ਚ ਬਹੁਤ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਲੋੜ ਹੈ ਉੱਥੇ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਯੂਥ ਨੂੰ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਨ ਲਈ ਤਾਂ ਕਿ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗੇ ਕਿ ਦੋਨੋਂ ਮੁਲਕ ਇਕੱਠੇ ਹੀ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਪਰ ਇਹ ਕੰਮ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਐਮਬੈਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ, ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਜ਼ਰੂਰ। ਭਾਅ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆ, ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਇਹ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਿੱਖ ਹੈਰੀਟੇਜ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਸਟ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਮੈਂ ਗਿਣਤੀ ਦੇ 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਕਹਿ ਸਕਦਾ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਹਿਸਟਰੀ 'ਚ ਰਿਸਰਚ ਕਰਦੇ ਜੋ ਕਰਦੇ ਸਿਰਫ 100, ਓਨਲੀ 100 ਅਮੰਗਸ ਦ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ, ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਸਿੱਖ ਰਿਸਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ।
किताब मेरी बिके ना बिके डेट्स अ डिफरेंट स्टोरी पर मैंने इन्ने वधिया
ਅਕੈਡਮਿਕ ਇੰਸਟੀਚਿਊਟਸ ਇੰਨੇ ਸੀਨੀਅਰ ਹਿਸਟੋਰੀਅਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋਇਆ ਦੋ ਵੀ ਮੈਨੂੰ ਐਗਰੀ ਆਨ ਮੈਨੀ ਪੁਆਇੰਟਸ ਹਿਸਟਰੀ ਹਿਸਟਰੀ ਵਰਡਸ ਲਾਈਕ ਦੈਟ ਦੈਟਸ ਡਿਫਰੈਂਟ ਸਟੋਰੀ ਬਟ ਰਿਸਪੈਕਟ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਬਾਰੇ ਤੁਸੀਂ ਬੁੱਕ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਅਚਾਨਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਬੈਠਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਇਟ ਓਨਲੀ ਹੈਪਨਸ ਇਨ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਈ ਵਿਲ ਨਾਟ ਗੈਟ ਦਿਸ ਅਪਰਚੁਨਿਟੀ ਐਨੀਵੇਅਰ ਐਲਸ ਇਨ ਦਾ ਵਰਲਡ ਸੋ ਸਾਡਾ ਜੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਸੀਂ ਪੇ ਬੈਕ ਕਰੀਏ ਪੇ ਬੈਕ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰੀਏ ਟੂਰਿਸਟ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬਦਲੇਗੀ ਟੂਰਿਸਟ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਆ ਸਕਦੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡਾ ਨੰਬਰ ਟੂਰਿਸਟ ਦਾ ਹੈਗਾ 20-30 ਹਜ਼ਾਰ ਡੇਲੀ ਬੰਦਾ ਆ ਸਕਦਾ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇੰਨਾ ਵਧੀਆ ਕੰਪਲੈਕਸ ਬਣਾਉਂਦਾ ਔਰ ਆਉਣਾ ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਜਾਂ ਫੋਰਨਰ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਬਣਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਫੋਰਨਰ ਰੁਕੇ ਹਨ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਦਰਾਂ ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਸੀ ਅੱਜ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਨਿਕਲਦਾ ਫੋਰਨਰ ਲੋਕਾਂ ਲਈ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੀਗੀ ਉੱਥੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਉਹਨੇ ਹੋਰ ਘੱਟ ਆਉਣਾ ਹੈ ਉੱਥੋਂ ਅਗਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੇ ਹੋਰ ਘੱਟ ਆਉਣਾ ਹੈ ਅਨਫੋਰਚੁਨੇਟਲੀ ਦੈਟਸ ਵਾਟ ਇਜ਼ ਹੈਪਨਿੰਗ ਇਨ ਫੋਰਨ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਅਗਲੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਹੈਗੀਆਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੈਜ਼ ਟੂ ਟੈਪ ਇਨ ਟੂ ਦੋਜ਼ ਸਿੰਗਲ ਰਿਸੋਰਸਿਸ ਐਂਡ ਅਕੈਡਮਿਕ ਪੀਪਲ ਕੈਨ ਡੂ ਇਟ ਕਿਉਂਕਿ ਇੰਨੀਆਂ ਕਾਨਫਰੰਸਿਸ ਇਹ ਉੱਥੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਦੇ ਕਰ ਮੇਕ ਅ ਬਿਗ ਡਿਫਰੈਂਸ ਗੁਰਨ ਦੇ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕੀ ਖਾਲਸਾ ਕਾਲਜ ਹੈਗਾ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਹਿਸਟੋਰੀ ਜਾ ਕੇ ਟਾਕ ਚ ਕਰਨ ਉੱਥੇ ਨਿਆਣੇ ਦੱਸਣ ਉੱਥੇ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਗਰੁੱਪ ਆਵੇ ਜਿਹੜੇ ਹਿਸਟਰੀ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇੰਨੀ ਇੰਡੀਆ ਮੈਂ ਪੀ ਐਚ ਡੀ ਥੀਸਿਸ ਦੇਖਦਾ ਹੋਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਹੈਗਾ ਅਗਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕਿਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਪੀ ਐਚ ਡੀ ਥੀਸਿਸ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਦੋਨੋਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਤੋਂ ਮਿਲ ਕੇ ਜੇ ਇਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸਿੱਖ ਕੌਮ ਦੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੌਕੇ ਬਣਾਉਣ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਿਸ਼ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਦੋਵਾਂ 'ਚ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜੀ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦੱਸਦਾ ਜਾਵਾਂ ਕੋਰੀਡੋਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਕਾਇਮ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ ਸਾਡਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ 10% ਉਸਦਾ ਕੋਟਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਸਿਰਫ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲੀ ਸਿੱਖਾਂ ਵਾਸਤੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਉਹ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਆਪਣੀ ਰਿਸਰਚ ਕਰਨ ਆਪਣੇ ਅਸਥਾਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੇ ਹੈਰੀਟੇਜ ਦੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਕਲਾਮ ਦੀ ਜੇ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਉਹ ਰਿਸਰਚ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਉਹ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਚਾਵਲਾ ਸਾਹਿਬ ਅਸੀਂ 80 ਦੀ ਦਹਾਈ ਤੋਂ ਨਿਕਲ ਆਏ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ 'ਚ ਬਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਕੋਰੀਡੋਰ ਨੂੰ ਇੰਤਹਾ ਪਸੰਦ ਹਿੰਦੂਆਂ ਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਮਹਿਫੂਜ਼ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਮੈਂ thanks for your compliments sir it was really great honor that you nahi sir it is koi shak nahi hai ikbal chawla sahab da naam duniya bhar de vich sab continent di history de hawale naal ek bahut bada naam ਸਿੱਖ ਯੰਗਸਟਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਜੀ ਐਨ ਯੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ
मैं देखता है कि जेड सिख स्टूडेंट्स ने वो बड़े शार्प डिवाइडेड है एक्सट्रीम पेट्रियोटिक्स और एक्सट्रीम जेड क्रिटिकल है। इसी तरह मैं जीएनयू के बीच मैं पांच छह बार गया हूं, मैं अजीत कौर जी ने बुलाया, जिन्होंने भी अपन दादा ने बुलाया, मैं शर्फ हासिल होया उन लोगों का सिख कम्युनिटी होते भी यकीन नहीं चाहती कि कोई रेजिस्टेंस आम रेजिस्टेंस से मगर है भी सच है कि वेरियन है मगर है करतारपुर कॉरीडोर खोलने का मकसद हर गज कोई सियासी फायदा उठाना नहीं है। साढ़ा सिर्फ और सिर्फ मकसद एक अपने सिख भाइयों उन्हों का हक देना जोड़ा 1947 तो उन्होंने हक है 550 साल पहले का हक क्या बनता है उन्होंने हक दे जाना है। मैं समझना या तो बहुत जी असी मदद अदा की है तुम्हारे सामने है हाले भी साढ़े दरमियान फिरका वालियत भी आ जाती है मजहबी जनूनीत भी आ जाती है लेकिन वो बड़ा बहुत कम लोग रह गए इंडिविजुअली रह गए जबकि इंडिया जी है ना बहुत बड़े लोग ने बहुत बड़ी तादाद है। हैदराबाद तो शुरू हुई है हैदराबाद तो शुरू हुए थे और हूँ कश्मीर तक चले गए कश्मीर तो अगे कोई पता है उन्होंने सबका वजीर आजम तो मनसूब है मैं नहीं पता कि जी उन्हें क्या कि जी कश्मीर की औरतों को रेप कर दिया है दैट इज हाउ देयर माइंड सेट इज एंड दैट इज व्हाई व्हेदर यू बिलीव इन नॉट एज अ स्टूडेंट ऑफ हिस्ट्री आई बिलीव दैट टू नेशन थ्योरी व्हाई द टू नेशन थ्योरी इमर्ज बिकॉज ऑफ दैट हिंदू माइंड सेट व्हाट वाज दैट माइंड सेट टू क्रिएट हेटेड हूँ दोबारा अगर वो नफरत की बुनियादा से याद रखो ना वो घर चलते हैं ना वो माशरा चलता है और ना मुल्क चलता है और मुल्क भी तकसीम हो जाता है घर भी बट जाते हैं। मैंने देश आया है कि अगर नफरत तबीर जरा विदेशी का फैल रहा है इंडिया के बीच बस दिल्ली में लगता है वो कश्मीर तक गवा ही नहीं ईस्टर्न बॉर्डर के बीच ही तहरीर चल रही है। मैंने अंदेशा है कि पंजाब के अंदर भी बहुत शदीद रद्दअमल आएगा चाहे करतारपुर कॉरीडोर का कोई डायरेक्टली असर है या नहीं असर है मगर मैं इन्होंने इतफाक करता है कि सानू जरूर कोशिश करनी चाहिए है सिख बरादरी है पंजाब और हिंदुस्तान के जो हिंदुस्तान बंबे के बीच मौजूद है कलकत्ता मौजूद है पूरे हर सिख पंजाबी और सिख और पठान दुनिया के हर कोने पाए उन्होंने की खूबी है कि मोबिलिटी है अच्छा जिन्हें सिखा मैं बार मिले हैं वो इन्ने के खुश होंगे ने पाकिस्तान का नाम सुन के पाकिस्तानियों मिल के मैं कई गुरुद्वार मैं खुद उतर जाके लंदन के बीच सत्यम चंद महाराज के बीच मैं उ शामिल भी हो जो भी असं जाने हिंदुस्तान के सब तो पहले अपने अमृतसर आता है तो सब तो पहले चाहिए गोल्डन टेम्पल अलग से तो नहीं हो जब वो नहीं है बस अपने से चले जाएंगे आप देखी जाएंगे और जलियांवाला बाग और गोल्डन मैं समझता हूँ कि मजहबी जुनूनियत चाहे पाकिस्तान सी बेटी सारी बहुत बड़े स्थान है हिंदुस्तान के बीच है मेरी दुआ है और बेतहा ज़्यादा दुआ है कि हिंदुस्तान के बीच मजहबी जुनूनियत खत्म होनी चाहिए है। अगर नहीं खत्म होगी तो फासिज्म नाजीज़म का नुकसान की होया सेकेंड वर्ल्ड वॉर हूँ अगर है फासिज्म दोबारा पैदा होया नेतन्याहू डोनाल्ड ट्रंप और मोदी जो नेक्सस है मैंने अंदेशा कि वी आर हेडिंग टुवर्ड्स थर्ड वर्ल्ड वॉर अल्लाह ने कहे कि दैट वॉर टेक्स प्लेस प्रॉब्ली दैट वुड बी द एंड ऑफ द वर्ल्ड बिकॉज़ इट इज गोइंग टू बिकम अ न्यूक्लियर देयर इज नो अदर ऑप्शन आई मीन वेदर वी आर बिगर कंट्री और अ स्मॉलर कंट्री वी शुड नॉट अंडरएस्टिमेट एनीवन सो मेरा ख्याल है कि बाबा गुरु नानक का पैगाम कम्यून का पैगाम मोहब्बत भाईचारे जिस तरह उन्होंने तमाम मजहबी इतने जी मजहबी ग्रुप से हिंदू मुसलमान और सिख उन्होंने तो पता ही नहीं कि मैं सिख बना रहे लंगर खोल दिता मोहब्बत ने नमाज शेयर कर दतियाँ जिस तरह उन्होंने डेथ करते हिंदू और मुसलमान लड़ना शुरू हो गया मेरा गुरु है सदा गुरु है तो सू गुरु दे सदके सारे मजहबी इतने जिन्हे सौ देश मज़ाहिब है उन्होंने कट्ठा बिल्कुल
ਧਰਮਲ ਜੀ ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਆਪਣੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਜਾਵਾਂ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਵਜ਼ੀਰੇ ਆਲਾ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਤਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜਿਹੜੀ ਆ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਲੜਕੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰੇਪ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਿੱਖ ਉੱਠੇ ਹੱਤਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਮਜ਼ਹਬੀ ਤਨਜ਼ੀਮਾਂ ਨੇ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਕੁੜੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰੇ ਅਸੀਂ ਬਾਈ ਸੇਫ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਾਏਅਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਔਰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਸਾਬਤ ਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਅਸਰਾਤ ਕਿ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਦਾ ਇੰਨਾ ਅਸਰ ਹੋਇਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲਿਆਂ 'ਤੇ ਕਿ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਸਵਾਲ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਫਿਰ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਦਸਿਕ ਹੈਰੀਟੇਜ ਬਿਹਾਈਂਡ ਬਾਰਡਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਵੀ ਸ਼ਾਇਦ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ ਸੋ ਐਸੀ ਕੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਡੈਂਟਿਸਟ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਹੈਰੀਟੇਜ ਲਿਖਣਾ ਪੈ ਗਿਆ ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਮੈਂ ਇਹ ਲੋੜ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤੀ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਚਾਵਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਪਰਸਨਲੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਨ ਅਨਦਰ ਵੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਤੋਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਕੁਛ ਵਿਚਕਾਰ ਜਾਏ ਟਰਾਈ ਟੂ ਨਿਊਟਰਲਾਈਜ਼ ਦ ਬੋਥ ਪਾਰਟੀ ਜਦੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਹਨੇ ਜਦੋਂ ਪਰਸਨ ਮੇਰੀ ਟੋਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਹੈ ਗਈ ਉੱਥੋਂ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਸੁਣਨਾ ਡੇਵਿਡ ਟੋਕ ਮੋਡ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਡੇਵਿਡ ਟੋਕ ਮੋਡ ਜਿਹੜਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਇੱਧਰ ਹੈਗਾ ਡੇਵਿਡ ਟੋਕ ਮੋਡ ਰੇਪਸ ਇਨ ਦਿਸ ਪਾਰਟ ਆਫ 100% ਸੇਮ ਸਟੋਰੀ ਜਿੰਨੀਆਂ ਮਿਨੋਰਟੀਜ਼ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਚਿੱਟੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਮੈਂ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਸੁਣਵਾ ਰਿਹਾ ਐਂਡ ਆਈ ਟ੍ਰਾਈ ਟੂ ਨੋਟ ਟੇਕ ਐਨੀ ਸਾਈਡ ਵਟਸਐਪ ਉਹਦੇ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਕੁਝ ਰਾਹੋਂ ਜਾ ਕੇ ਚੈਨਿਜ਼ਮ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਬੈਠਣਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਬੁੱਧਿਸਟ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੋਸਤ ਮੇਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਬਹੁਤ ਹੈ ਇੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ ਹੈਗਾ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 20 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਲਾਹੌਰੀ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਦੀ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਲਈ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦਾ ਸੋ ਇਹ ਸਾਰੇ ਫਿਰਕੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਰ ਵਾਰ ਮਿਲਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਇੱਕ ਵਿਊ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇੱਦਾਂ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ ਕਿ ਸੱਚਾ ਪਾਉਣੇ ਝੂਠਾ ਪਾਉਣ ਉਹ ਦੋਵਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਦੋਵੇਂ ਪਾਸੇ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਗੜਬੜ ਹੈਗੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਲੋਕ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਇਰਾਨ ਦਾ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਕੌਣ ਹੈ ਮੁਹੱਲੇ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਚਾਈਨਾ ਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਆ ਪਰ ਮੋਦੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਚਾਹ ਕੇ ਦੇ ਮਤਲਬ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਅ ਟ੍ਰੈਜਡੀ ਔਰ ਇਟ ਇਜ਼ ਇੰਡੀਆ ਇਟ ਇਜ਼ ਦ ਡੋਨਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਪੁੱਟ ਸ੍ਰੀਲੰਕਾ ਦੇ ਡੋਨਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਪੁੱਟ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਭੂਟਾਨ ਪਰ ਮਾਮਲਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਊਗਾ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਚਾਹ ਪੱਤੀ ਕਿਹੜੀ ਲਿਖੀ ਸੀ ਮਤਲਬ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਸੋ ਮੱਚ ਇਨ ਬੋਥ ਕੰਟਰੀ ਹੁਣ ਅੱਜ ਦੀ ਆਪਣੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਸਟ ਚੈੱਕ 50% ਕੰਟੈਂਟ ਹੈਜ਼ ਗੋਨ ਟੂਵਰਡਸ ਇੰਡੀਆ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਆਣਾ ਚਲੇ ਗਏ ਲੇਕਿਨ ਮਤਲਬ ਆਮ ਜਸਟ ਸੇਇੰਗ ਇਟਸ ਨੈਚੁਰਲ ਔਰ ਇੰਡੀਆ ਇਜ਼ ਵੀ ਹੀਅਰ ਜਦ ਕਿ ਚਾਈਨਾ ਇਸ ਵੇਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਪੱਕਾ ਦੋਸਤ ਹੈ ਕੋਰੀਡੋਰ ਬਣਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਟ ਆਈ ਡੋਨਟ ਸੀ ਐਨੀਥਿੰਗ ਹੈਪਨਿੰਗ ਦੇ ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਆਪਾਂ ਦੋਨੋਂ ਕੰਟਰੀਜ਼ ਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਇੱਦਾਂ ਬਣਾ ਲਿਆ ਆਪਣੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਖਬਰ ਜਦੋਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਆਹ ਕੁਛ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਇੱਦਾਂ ਹੈਗਾ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ 99% ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਐਂਡ ਪ੍ਰੋਸਪਰਸ ਮੁਸਲਿਮ ਹੈਗੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਗਨੋਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ 1% ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੇ ਉਹਨੂੰ ਅੱਗੇ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਬੈਠੇ ਆ ਇੰਨੀ ਗੁਰਬਤ ਹੈ ਇੰਨੀ ਗਰੀਬੀ ਹੈ ਪਾਈ ਦਾ ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਓਲੰਪਿਕਸ ਨਹੀਂ ਇੰਨੀ ਜਨਤਾ ਹੈ ਵੀ ਫਿਰਦੀ ਆ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤਰਸ ਆਉਂਦਾ ਕਿ ਵੀ ਦੇਖ ਕੇ ਵੀ ਯਾਰ ਦੋਨੋਂ ਕੰਟਰੀ ਕਰੀ ਕੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮਤਲਬ ਇਟਸ ਰੀਅਲੀ ਸੈਡ ਵੀ ਕੋਈ ਓਲੰਪਿਕਸ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੋ ਨੇਸ਼ਨ ਥਿਊਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਦੋ ਨੇਸ਼ਨ ਥਿਊਰੀ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈਗਾ ਕੱਲ੍ਹ ਸਵੇਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਉੱਠੀਏ ਲਾਹੌਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਗਰੀਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਨੂੰ ਉੰਨੀ ਰੋਟੀ ਮਿਲੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਰੋਟੀ ਦੈਨ ਦ ਟੂ ਨੇਸ਼ਨ ਥਿਊਰੀ ਇਜ਼ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਇਨ ਮਾਈ ਵਿਜ਼ਨ ਕਾਇਦੇ ਆਜ਼ਮ ਨੇ ਕਿਉਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਲੱਕ ਬਣਾਇਆ ਤਾਂ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਤੂੰ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੈ ਅੱਛਾ ਤੇਰਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਉਸ ਸਕੂਲ 'ਚ ਛੁੱਟੂਗਾ ਮੇਰੇ ਸਕੂਲ 'ਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹ ਹਾਲੇ ਵੀ ਡਿਫਰੈਂਸ ਰੱਖਿਆ ਕੋਈ ਜੱਟ ਰਾਜਪੂਤ ਪਠਾਨ ਪੰਜਾਬੀ ਉਹ ਇਹਦੇ ਪੰਗੇ ਹੈਗੇ ਪਰ ਇਕੱਲਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦਾ ਅਲੱਗ ਕੰਟਰੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਇੱਦਾਂ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਯਾਰ ਸਾਰੇ ਮੁਸਲੇ ਨੂੰ ਇਕੱਠਾ ਕਰੋ ਹੁਣ ਗਰੀਬੀ ਅਮੀਰ ਗਰੀਬ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕੋਈ ਤਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੀ ਹੈ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈਗੀ ਇੱਥੇ ਆ ਪ੍ਰੋਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦਾ ਬਿਆਰ ਹੈਗਾ ਮਤਲਬ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਆਲਸੋ ਲੇਡੀਜ਼ ਦੀਜ਼ ਆਰ ਮੁਸਲਮ ਲੇਡੀਜ਼ ਜੇ ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਣੇ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਆਰ ਨੋ ਰਾਈਟ ਟੂ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਕੁਛ ਕਰ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਮਤਲਬ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲੀ ਮੁਸਲਮ ਭੈਣਾਂ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਉਹ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੀ ਹੈਗੀ ਆ ਇਸ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਹੈਗੀ ਆ ਇਸ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ ਹੈਗੀ ਮਤਲਬ ਜੇ ਆਪਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਦੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦੇ ਵੀ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਟੂ ਗੋ ਟੂ ਰੋਹਿੰਗੀਆ ਔਰ ਸੀਰੀਆ ਔਰ ਫਲਸਤੀਨ ਆਪਣੇ ਅਬ ਜਸਟ ਟ੍ਰਾਈ ਟੂ ਸੀ ਹੀ ਵਾਜ਼ ਐਕਚੁਅਲੀ ਕੁਆਇਟ ਸੈਕੂਲਰ ਇਨ ਦ ਬਿਗਨਿੰਗ
very secular. Even on the plan se kisi project kar so definitely he was not in the favor of partition. Main zyada us topic pe nahi jaunga kyunki my main work is on Sikh studies and guru period and book of that's my interest. पर जो मैं लगता है कि अपना जो कोमा कंट्रीज का खेता है ना अपन वी हैव टू रियली वर्क वेरी मच फॉर द न्यू जनरेशन ये अपना फोकस ये हम हिंदुत्व की प्रॉब्लम की हैगी है जिन्ना पर हिंदुत्व पर एक होके सिंध जो बहुत हिंदू रह गए जड़े वेरी वेल सेटल्ड है और सिखों को लॉन्च होते हैं दैट्स द ओनली प्लेस लेफ्ट इन द वर्ल्ड जिससे सिंक्रेटिक कल्चर बहुत अधिक चल रहा है दैट इज इन पाकिस्तान इन सिंध एंड बलूचिस्तान इंडिया सिख बहुत दूर जा चुके हैं हिंदू को विदेशों में वो भी ज्यादा दूर जा चुके हैं बट पाकिस्तान इज यूनिक इन दैट पार्ट सो जो भी आप कुछ तुम गल की हिंदू इतिहास पसंद उधर जो सा इंडिया पंजाब का चीफ मिनिस्टर है वो कह रहे हैं कि इतने पाकिस्तान के जो टैरिस्ट है वो करतारपुर साहिब नूं हाईजैक कर सकते चीज़ इतने आप डर लग रहा है कि जो हिंदू टैरिस्ट है वो आर एस एस हो गए वो कितने करतारपुर के लांघे कोई गड़बड़ा का पटाका बह जाएगा कोई बैठ देना है वो जो इंडिया का सीएम जो है जो उन्होंने बयान ही इदा देता उत्तर टूरिस्ट ने नहीं आना जो सरकारी मुलाजम है मेरे अपने बहुत फैमिली जो सरकारी मुलाजम इंडिया पंजाब से वो आना चाहते हैं पर सीएम उतना का बयान दे जा रहा है भी उन खतरा लगता है कोई स्कीम है पर बट सर ने वो जब तक वो बयान नहीं आएगा अखबार से एस जी पी सी प्रधान का बयान नहीं आएगा अपने यार दोवे सरकार को तसली हो गई है कि यह सिर्फ तो सिर्फ अमन है ऑफकोर्स इकोनॉमिक्स पर वर्क करती है पर अमन है कोई इस हिडन एजेंडा नहीं है कोई और इसकी पाकिस्तान ने प्रूव किया मैं बहुत मतलब कि पाकिस्तान टीवी पर जब गल कर रहे हैं पाकिस्तान 100% प्रूव कि कोई एंटी इंडिया प्रोपेगेंडा नहीं देखा गया मतलब इंडिया पर कोई बहाना नहीं है कि या तो उन्होंने एंटी इंडिया पर कह रहा पहला हमारा सी मैं देखता रहा खुद देखता रहा ननकाना साहब मैंने दोस्तों पता है ऐप की पाकिस्तान हैज बीन वेरी केयरफुल इंडिया हैज नो एक्सक्यूज टू बी सिख जो यात्री आ रहे हैं टूरिस्ट आ रहे हैं कोई उन्होंने कोई फ्लैग या बैनर ऐसा कुछ नहीं है पाकिस्तान इज डूइंग वंडरफुल जॉब टू मेक श्योर दैट इंडिया गवर्नमेंट हैज मेट और देखना है कि इंडिया गवर्नमेंट रिजल्ट की उसे कुछ होती है या अपने कुछ मतलब पीएल डिपार्टमेंट कम करता है पाकिस्तान गवर्नमेंट हैज डन व्हाट सो इट कैन डू पर आप जो मीडिया से कैसे लेवल मीडिया बने हुए हैं क्योंकि आप वी हैव टू मेक द पीपल इन इंडिया मैं तो सजन आगे मैं तो अमरीका सजन मैं तो कोई फर्क नहीं आई एम वरीड अबाउट माई 65 पीपल जो मेरे पाकिस्तान से काम कर रहे हैं बिकॉज दे हैव बीन होप्स फ्रॉम करतारपुर लांघा कि उसे यार रोज का 5000 दस क्योंकि देखो जे वो इकोनॉमिकली फीजेबल नहीं होया 5 साल बाद वी ऑल नो की व्हाट विल द सिचुएशन आप आए चले 5 साल बाद आप दोबारा इस कमरे से बात करिए आप कहिए कि वाओ दैट वाज समथिंग दैट कैन विन द नोबेल प्राइज फॉर इमरान खान साहब जिन्होंने ये काम किया असी मैं अपने सामने स्टूडेंट्स को दसदा जावां कि कोई भी साढ़े प्रेजेंटेशन तो सवाल कर सकता है और थोड़ा सवाल करतारपुर बारे होना चाहिए ये भी है या हिस्ट्री बारे होना चाहिए एक जड़ा है मैं सारे तो मेरा एक छोटा जहा सवाल है और कोशिश करना कि इसको जल्दी जल्दी खत्म किया जाए पाकिस्तान जी हेरिटेज इन पाकिस्तान 2012 की गल सो मैं लैक्चर दिते 300 स्टूडेंट तो मैं उन स्लाइड दिखा रहा नवाशहर के पंजा साहब गुजरावाला वजीराबाद मुल्तान जिते है सिख हेरिटेज तो एट द एंड मेरे को है ना 15-20 कुड़ी आ रही कहते भाजी असं भी पाकिस्तान जा कहते चलो कहते सू जा मना किया असं इतने जा नहीं सकते मैं क्या इतना करो मैं क्या थोड़ी यूनिवर्सिटी मैं थोड़े कनैक्ट करता लाहौर की यूनिवर्सिटी का तो तुम उन्होंने रबता करो कनैक्शन बनाओ तो सबको की चाहिए ये कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम बाद ही होंगे लोग भेजते यूनिवर्सिटी कल्चर एक्सचेंज प्रोग्राम सबको मैंने ये जरूरत इंडिया के बीच उनका माइंड सैट आ कि सारे दिल तक करता थोड़ा डर लगता है माइंड सैट चेंज करना होता है अगर असं आ सकते हैं कई बार आ सकते हैं कि छोटो ब्रिटिश पास किया बाहर के पास किया जैनुअली स्टूडेंट्स ने जो देखे प्रोग्राम इन्हें वाह किया असं खुद देखना चाहते अपने अखा के नाम तो सानू हमें दोनों पास में शामिल करना पैदा जो इंस्टीट्यूट आ एजुकेशन कॉलेज का यूनिवर्सिटी का उनके नाल असं है ना टैक करिए टाइप करिए उत्थे के लोग इतने के लोग लॉज उत्थे जाए उत्थे के रहना स्टूडेंट इतने आए वो मॉल चेंज हो
जी बिल्कुल, और ये जरूरी भी है कि स्टूडेंट यंग की सतह से एक्सचेंज होनी चाहिए। चारा साहब जल्दी एक सवाल है कि पाकिस्तान सरकार ने यूनिवर्सिटी बना दी, डाक टिकट जारी होया, प्लस सिक्का जारी हो गया, 550 साल बहुत खूबसूरत तरीके बनाया, करतारपुर कोरीडोर सबसे बड़ा यूजीसी करतारपुर कोरीडोर ये भी हो गया, और प्राइम मिनिस्टर ने पिछले दिनों एक ऐलान किया कि मैं 40 मंदिर जोड़े पाकिस्तान के रह गए उन्होंने भी खोलना चाह रहा वहाँ, और प्लस जो गुरद्वारा के टेंपल से उन्होंने भी खोलना चाह रहा वहाँ, जयमल के भी सारे खोलना चाह रहा वहाँ, कोई भी किसी किस्म का कि फ्यूचर नवी कोरीडोर भी बन सकती है इस तरह की। मैं समझना चाहिए इमरान खान साहब जो बना रहे हैं वो साढ़े पाकिस्तानी 22 करोड़ आवाम के और एक थोड़ा इन्ना बैड टच आया से वो सिखा मुसलमाना या मजहबी थोड़े बहुत जो होंगे दसी आई थे हिंदू और मुसलमाना के दरमियान मुसलमान और ईसाई, मगर ओवरऑल हिस्ट्री अगर देखी जाए 70 साल शायद 69 साल छोटे पूरी दुनिया से जितने बड़े मजाहिब है 3-4 बड़े मजाहिब पाकिस्तान जो जन्म है और इतने प्रभाव चढ़े हैं। मैं समझना कि अगर असी अपने पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर करना चाहते असी अपने पाकिस्तानिया का ओवरसीज बेहतर मुस्तकबिल देखना चाहते हैं और अगर असी साउथ एशिया के घूमना चाहते हैं और असी पूरी दुनिया के अमल करते हैं सानू इतने मजहबी इबादत ना सिर्फ है कि रिस्टोर करने पड़े बल्कि उतने जितने जितने चेयरमैन मैं पिछले साल शायद इसी साल डॉक्टर अमीर साहब बैठे असी हो गया है चेयरमैन इंडिया के चैनी सी साढ़े नाल असी यूनान के गए उन्होंने वक्त गुजारा अच्छा वक्त गुजार है और उन्होंने बड़ी तकलीफ है कि असी साढ़ा चेयरमैन जो मंदिर है इतने लाहौर के क्यों गिराया गया और साड़ी ख्वाहिश है और कोशिश भी है कि उन्हें असी रिस्टोर किया जाए। तो बड़ी अच्छी शायद बात है इमरान खान साहब जो गल कर रहे हैं पूरे मैं समझा पाकिस्तान आवाज है और पाकिस्तान मैं फिर माजरत चंदा गुरु साहब के नाम कायद आजम ने जी पहली स्पीच ज़्यादा अगस्त उन्होंने वो दो कौमी नजरिए समर्थ पेश किया कि असं पाकिस्तान जोड़ा हासिल करना चाहते थे वो असं साबित करना चाहते हैं कि हर शख्स को इतनी मजहबी आजादी हासिल इसी वास्ते उन्होंने पाकिस्तान बनने तो पहले ब्लैंक चेक इंडिया उन्होंने दिता सिखा कि जी तुम साढ़े नाल शामिल होवो और 46 का जो उन्होंने मनिया उन्होंने इसी वास्ते नहीं मनिया कि पंजाब तकसीम हो जाएगा। पंजाब अगर तकसीम ना होता तो अच्छ साढ़े मसाइल ही ना होते ना अच्छ असं गुतगु कर रहे। तो मैं समझना कि गुरुद्वार गुरुद्वारा जो है बोलिया गया कॉरीडोर बोलिया गया एक इंतहा है। मैं इंतहा देना चाह रहा है कि सिख दुनिया के जितने भी सिख बसते हैं वो उन्होंने वीजे की कोई जरूरत ना लगे चाहे पंजा साहब आन चाहे ननकाना साहब आन और चाहे जिते जिते उन्होंने सिंध के मौजूद है बलोचिस्तान में मौजूद है कि पिछ मौजूद है जिते चार पुराण सिख की हिंदू भी ऐसा कर मगर सानू भी थोड़ा बहुत पर पाकिस्तानियों ने उन्होंने लास्ट टाइम सर मंगाया रजीत कौर ने सार्थ एपिक्स कमेटी के और सानू वीजा नहीं दिता गया कि मोदी साहब ने इतना मजहबी जमहूरियत बना दी कि जो साढ़े बड़े मशहूर अदाकार है उन्होंने मौत बड़ी साल बना हुई। लेकिन तुम ये गल है जैन क्यू के साडा हिस्ट्री कांग्रेस 75वीं कांग्रेस हिस्ट्री का सालाना इजलास में शामिल होया उस इरफान हमीद साहब ने अलीगढ़ एक रेजोल्यूशन पास करवाई जो मोदी साहब आ रहे थे 2014 उस रेजोल्यूशन के उन्होंने इस बात की खदशा का इजहार किया गया कि आइंदा आने वाले दिनों जिस तरह टैक्स बुक्स में दोबारा लिखवाया जा रहा है वो मजहबी मुनाफत कर रहा है और अस देख रहे हैं कि 5 साल पहले जी उन्होंने गल की थी वो बदतर
बीच देख रहे हो। मैं समझना अगर वो इस वक्त इस बीमारी का शिकार है, सिंड्रोम का शिकार है, पाकिस्तान अलहमदुल्ला निकल रहे हैं और बहुत आगे जी। बहुत धन्यवाद पुनीत जी, तुम कुछ कहना चाहोगे? जी मैं बिल्कुल चारों साल बिल्कुल सहमत है पंजाब वाली गल की, मतलब जी पंजाब तकसीम ना होंगे शायद सारे मामले होंगे, पर यही चीज़ मीडिया वाले पास कही जा रही है सिख हिस्टोरियन वालों पढ़ते मेन कि सारा पंजाब उधर होगा मीडिया वाले पास। सो दैट्स वेयर प्रॉब्लम कम्स फॉर अस फ्यूचर जनरेशन, जी अच्छे 100-200 साल बाद प्रॉब्लम आई हैं, वो भी यही चाहते कि काश पंजाब ना बढ़िया जाता, कि सारे का सारा पंजाब ही उधरले पास होगा। इस करके उस वे मेरे ख्याल जितने वे लीडर से देखू कि इन्ना ब्लडशेड होना है, मैं नहीं समझता कि जिन्हें 10 फीट रह गया इन्होंने आखिरी महीने पता लग गया कि नुकसान बहुत होगा, बट देयर वाज नो अदर ऑप्शन कि पंजाब को अनफॉर्चुनेटली दे हैड टू डू इट, क्योंकि दोनों पासों के लिए बहुत ही हालत अज भी हरेक सिख हिस्ट्री की कोई भी किताब देख लो शुरू इतों होती है कि काश सारा पंजाब उधर होगा। दैट्स हाउ वी आर ब्रॉट अप, बचपन तो ही पढ़ते कि असीं लालपुर तो आए साडे पेरेंट्स, मतलब वी रीड हिस्ट्री जस्ट लाइक दैट, इतने तुम इतना फील करते हो कि सारा पंजाब इधर होगा, पर वो मेरे ख्याल सारा फस गया सी काम भी अनाउंस होना कैंडिडेट पार्टीशन जी तो जी वो तो पुरानी गल्ला है, वो हम कदा छोड़ो हम 21 सेंचुरी हो इतने सोचे सब कि किथे निकली कितनो लेके जाइए बस पुराने गल्ला गल करके थोड़े हो गए सारे ठीक है ना। असि हां असि फिक्सेटेड हो गए 1947 च असि उतो निकले थे ठीक है ना, कई गुरुद्वारे पौधे नाल कई गुरुद्वारे पौधे नाल प्रधानी पिंड चल जाओ जिला जीवन सिंह चल जाओ कई गुरुद्वारे बिल्कुल जीरो लाइन चल पता, मैं नहीं चाहता हाउ टू क्वार्टर बने ये मेरा वो कोई क्वार्टर बने नाम सिर्फ बॉर्डर बंद कर दो पंजाब एक बना ये मेरी आस है। शायद ये साड़ी मुआयशत का सहारा भी बन सके,
मैं चाहूँगा कि तुम सारे कोई भी अब सारे पैनलिस्ट करो किसी किस्म का सवाल कर सकते हो प्रधान करो बारे जी जी मेरा नाम आमिर है तो मैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद इकबाल शाह का सर पीएचडी का है कारण तो मैं बोल रहा हूं कब से सारी डिबेट ली गई है 80 की दहाई और फिर बाद की चीजें किस तरीके डिस्टॉर्ट हुई हैं नहीं या की हुई हैं जो हैं ये चीजें खराब की तो होंगी या फिर तार को जो है वो फ्यूचर पर्सपेक्टिव की हुई है बस ये तो एक मामूली जो तालिब इल्म और मेरे उस्ताद मोहतरम ने मैं सवाल करने में थोड़े जैसे टाइम कोशिश कर रहे हैं कि जब ऐसी सिख तारीख को देखिए पहले तो चुके फिल्म की गल कर लेते हैं फिल्म की तारीख दान का जिक्र नहीं लिखता 1984 की भी फिल्म है वो देखो पूरी पंजाब 1984 थी वो सी बड़े सामने उसके दुख दिया तस्वीरें ते गम दिया गलत गल होंगे कि किस तरीके एक सिख बेगुना एक पुलिस ऑफिसर जो है सब इंस्पेक्टर वो एक पैर के पीछे झुकता है मारता है या किस तरीके एक हिंदू जो सपोर्ट करना चाह रहा है वो सिख होंगे और मां होंगी वो पुलिस वाले धक्के मारते हैं उन्होंने थाने के छुट्टे मारते हैं वो मुंडे को प्यो कि रुकता है फिर पुलिस वाले कि रुकते हैं और फिर किस तरीके वो कहानी लग रही है अच्छा करतारपुर लांघे की गल करिए तो करतारपुर लांघे के टी एस शेरगिल नाम एक जनरल है वो एक गल कर रहा है कि इतने सानू जिदा सारे कह रहे हैं और जो कि पाकिस्तान का भी एक पॉइंट ऑफ व्यू है कि यह सारा मुहब्बत से अमल का पैगाम है दूसरे पास के एस सिंह साहब ने एक जनरल वो एक गल कर रहे हैं कि जी ये खालिस्तान की तरफ एक कदम जिदा सानू सब कह रहे थे या वो चीफ मिनिस्टर बयान दे के उतना से कर रहा है फिर इस तरीके से क्या बयान बाजी के बाद जो तो पाकिस्तान अमन का एक मुकम्मल प्रचारक है वो तो एक हवा लहर दी जा रही है कि ये ना सानू लड़ान के चक्कर च नहीं या सानू मारन के चक्कर च नहीं या ये हालात खराब करने के चक्कर च एक स्कीम है इसके बारे में उन्होंने थोड़ा की ख्याल नहीं करने की है पिछली तरह एक और मैं डाल करना इसका जवाब उस वेले दे दिता गया सी कि जिस वेले इन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने इन्ने ज्यादा कदम चुके ने कि जेडे पोस्टर वगैरह सी उस नु जड़ा है उसने बहुत बढ़िया तरीके ना कि पाकिस्तान का कोई पोस्टर किसी गुरुद्वारे च नहीं लगा और पिछले 2 सालों को उना बंदियां नु भी बैन कर दिता सी जेडे हॉट स्पीच कर रहे सी एक्चुअली मैं उस एरिया च रहना जिथे ये सब मेरे दोस्त रहंदे ने जेडे इवन 2020 आ रहा मतलब मैं उस घर चला मेरे बहुत पेशेंट थे सो मैंने पूरा काफ़ी क्लोज जानकारी है कि हो रहा है ये जो पंजाब चीफ मिनिस्टर का बयान आया उसको पहला से मेरा ख्याल है कि ता ही मैं बहुत खुश हाँ कि पाकिस्तान सरकार ने यह किया क्योंकि हम इंडिया को कोई आंसर नहीं है कि उतों किसी को रिस्ट्रिक्शन लाई जाए सो पाकिस्तान ने बहुत मुश्किल से ये करना क्योंकि पिछले 10-15 सालों का सबको पता है कि इतने सपोर्ट मिलती सी और शायद हाल भी मिलती होगी पर एटलीस्ट जो हम इंडिया को टूरिस्ट आता है वो सामने कोई योजना नहीं सी 100% पाकिस्तान अथॉरिटीज़ ने पूरा अमन का इंडियन अथॉरिटीज़ ने जिद जिद गल की है पता लगता है कि दोनों कंट्रीज़ के अथॉरिटीज़ सवेरे मिली ने जिद अकॉर्डिंग टू बोथ कंट्रीज कैजुअल चल रहा है मतलब कोई भी इंडिया की जिहड़ी भी एजेंसी होएगी जिहड़े भी सिक्योरिटी वाले उन्होंने कोई योजना इस वेले नहीं मिल रहा कि जो करतारपुर साहब लंघे तो गए हो कि तुम अगर कोई प्रोपेगेंडा किया गया हो एंड आई थिंक दैट इज द नंबर वन थिंग विच आई नोटिस इमीडिएटली क्योंकि मैं पाकिस्तान बहुत सालों को आ रहा आई थिंक दिस विल बी ओपनिंग ऑफ ए वेरी बिग न्यू पीस एफर्ट क्योंकि देखो जरा इधर इंडिया पाकिस्तान का पंजाब है ना पाकिस्तान का बहुत मेन पार्ट है पॉलिटिशियंस एडमिनिस्ट्रेटर्स प्रोफेसर सब कुछ बहुत पंजाब का बहुत रोल है पाकिस्तान में पर इंडिया का जो पंजाब है वो बहुत छोटा है इट्स नॉट इट डज नॉट मैटर मच इन द बिग सर्कल ऑफ इंडिया इट डज नॉट सो बहुत सर्कल्स के थ्रू जाना पैंता है पंजाबी पॉलिटिशियंस नू उत्थे अप टू डेथ इकोनॉमी भी इदा ही है हुण अगे अनफॉर्चुनेटली उत्थे बच्चे भी इदा सब सो थिंग्स आर नॉट वर्किंग एज गुड जिदा तुहाडा इत्थे पाकिस्तान मेन है सो थिंग्स आर वेरी डिफरेंट फॉर पॉलिटिशियंस देयर उन्होंने अपनी कोई डायलॉग देना हुंदा है उत्थे दी पब्लिक नू वोटां देण दे लई पर जिन्नी चावला साहब की गल हुई है वो बहुत एक वधिया गल है कि इंडिया का जो फ्यूचर है वो फैसिज़म की गल की है कि
हम जी लड़ाई हुई है उस मोदी साहब को जी वोट मिली है और पाकिस्तान में लड़ाई करके इदा करके इदा मिल गया इस वे न्यू जनरेट हो गया जिन्हें अगले पॉलिटिशियंस का बहुत कम खराब होना है क्योंकि तुम जो हिंदू तो रिलीजन लोगों उपर ले आने लग पो ना फिर से कंट्री की डिवेलपमेंट कितने गई ओलंपिक्स कित गई है लोग भी अपने इदा दे बस थोड़ा जहा नारा लाओ धर्म का या एंटी पाकिस्तान का मतलब इदा इस वे काम होया कि पोलीटिशियन पता लगे पोलीटिकल लोगों ने जो मैं डेंटिस्ट है मेरा कम है पेशेंट बना जो पोलीटिशियन का कम है वोटा लेनी है हम इंडिया इंडिया से गल बन गई पिछले साल जवाहर साहब ने कहा कि तुम थोड़ा जहाँ अपना धर्म उभारो हिंदुइज्म इज अ मेजोरिटी दिस नो डाउट उन्होंने उभारण का तरीका है थोड़ा पाकिस्तान थोड़ा जहाँ सो इट्स इट्स गोना सेट अ वेरी रॉन्ग ट्रेंड फॉर द अदर पोलिटिकल पार्टीज इन इंडिया एंड आई एम रियली कंसर्न इट शुड नॉट हैव हैपेंड एंड रियली थिंक कि ये वोटा की दौड़ जी है काश के इंडिया के लोग या पाकिस्तान के लोग भी मतलब बजाय कि धर्म के नाम से या इमरान खान साहब को इस करके वोट दो भी इंडिया के विरुद्ध या यूएन कि कश्मीर इदा करके वोट दीए भी यार साढ़े शहर किन्ने लोगों का फायदा होया जब अभी अमरीका चले बिलू फोर भी साढ़ा पुल कितना बनाया उसे खर्चा लिखा होता कितने जो स्कूल बनाया किन्ने चिर साढ़े जो है स्कूल बनाया किन्ने बच्चे उत्तर गए ओलंपिक्स किन्ने लोग गए जिन्ना चर आप पोलीटिशियंस हीरो इदा बनाई जावे कि वह दूजे मुल्क में लड़ाई कर रहे हैं जो दूजे धर्म में इदा कर रहे हैं आई थिंक पब्लिक हैज टू स्टार्ट फोकसिंग टूवर्ड्स दिस हम दुनिया कितने चंद्रमा से पहुंची हुई कितने पहुंची हुई है इंडिया भी कोशिश कर रहा है बट लुक एट द जनरल जब तक आम पब्लिक ही बेसिक फैसिलिटीज नहीं है कि उस ऊपर जाके की करना।